आज मैंने एक कस्टमाइज्ड केक टॉपर ऑर्डर किया था केक्स बाय CH से। लेट्स सी कैसी है। नाइस, इन्होंने प्रॉपरली इसको पैक किया है कैरी बैग में एंड देन प्रॉपरली रैप किया है। मैंने इनसे एक रोनाल्डो प्लस हैप्पी बर्थडे कस्टमाइज्ड केक टॉपर ऑर्डर किया था। वाओ, आई गॉट दिस फुटबॉल्स ऑल्सो जो मैंने ऑर्डर नहीं किया था एंड दैट आर टू मैनी 1 2 3। नाइस, आई डिडंट एक्सपेक्टेड कि आप जो ऑर्डर करो उससे एक्स्ट्रा भी आपको कुछ मिल सकता है। इट्स लाइक ए चेरी ऑन द केक। तो ये आया रोनाल्डो टॉपर, नाइस, जो कि बहुत सुंदर बनाया गया है एंड लुक एट द क्वालिटी ऑल्सो। एंड अरे अनदर बॉल्स, फुटबॉल। नाउ लेट्स सी जो हमने एक्चुअल में ऑर्डर किया था उसकी क्वालिटी कैसी है। या नाइस, हैप्पी बर्थडे। या द क्वालिटी इज़ वेरी नाइस।